आपने कभी सोचा है कि अगर जानवरों को बॉडी बिल्डर के साथ मिला दिया जाए तो ये कितने खतरनाक दिखेंगे? तो चलिए देखते हैं। नंबर 1, डॉल्फिन प्लस बॉडी बिल्डर। नंबर 2, पांडा प्लस बॉडी बिल्डर। नंबर 3, मगरमच्छ प्लस बॉडी बिल्डर। लास्ट वाला तो बहुत ही खतरनाक है। प्लीज उसे देखने से पहले वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। नंबर 4, स्नो लेपर्ड प्लस बॉडी बिल्डर।